झील। ये इसमें कछुए हैं और बड़ी बड़ी मछलियाँ पाई जाती हैं। और ये मेरा दोस्त है, झांक रहा है, गिर जाएगा भी। ये साइकिल चलाने के लिए मिलती है। ये नहीं है डायनासोर, पीछे जो दिख रहे हैं वो डायनासोर है। ये एक बड़ा होगा पीछे वाला, ये देखिए, ये नकली है। पहले इसी प्रकार से दिखते थे डायनासोर, अब तो दिखना मुश्किल है। बंद ताला लगा। ये पीछे एडवेंचर पार्क है, ये देख रहे होंगे, अभी आपको पास से आके दिखा रहे हो। ये देखिए, बता दो, हम तो बड़े हो गए। हम लोग तो बड़े हो गए हैं, अब हम लोग तो नहीं अंदर खेल सकते, मगर आपको दिखा दे रहे हैं क्या है बच्चों के लिए पार्क। तो ये सब फालतू जगह में जानवर है। काटती हैं तो उनको गुदीदी महसूस होती है। पीछे आप देख रहे होंगे आंटी कर रही हैं। आ जाओ, हम तो चलते हैं अभी बाहर। बोला भाई बहुत थक गए हैं। और पीछे आप देख रहे होंगे कैंटीन दिख रही है, कैंटीन है पीछे। और अभी हम लोग जाने वाले हैं अंदर गुफा के पास, देखते हैं, आपको दिखाते हैं।
दिखाएंगे।